गरीब आदमी और बंदर जंगल में गड्ढा खोद रहे होते हैं। तभी दादी गरीब आदमी का मजाक उड़ाने लगती है। गरीब आदमी को गड्ढा खोदते हुए एक पीतल का मटका मिलता है। गरीब आदमी उसे घर ले आता है और देखता है कि उसमें एक अमरूद का पेड़ उग रहा है। गरीब आदमी अमरूद के पेड़ को खेत में लगा देता है और पेड़ कुछ दिनों में बड़ा हो जाता है। फिर एक दिन दादी अमरूद के पेड़ में आग लगा देती है और पेड़ जलकर नष्ट हो जाता है। जब गरीब आदमी पेड़ को देखता है तो रोने लगता है। फिर लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।